Wiggle. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है परवीन और आप देख रहे हैं चैनल डब्बा खोल। और आज का जो डब्बा है वो थोड़ा डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि आज की जो बॉक्स की अनबॉक्सिंग है वो कुछ इस टाइप की होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आज कोई हेडफोन नहीं है, आज कोई मोबाइल फ़ोन नहीं है, आज कोई दूसरी टेक्निकल चीज़ नहीं है। आज है एक डाईकास्ट कार, जो कि बहुत लोगों की मनपसंद कार और फेवरेट कार में से और ड्रीम कार में से भी होगी बहुत लोगों की। तो आज है लैम्बोर्गिनी हुराकेन का डाईकास्ट मॉडल का अनबॉक्सिंग। जी हाँ दोस्तों, पहले भी एक लैम्बोर्गिनी एवेंटाडोर की अनबॉक्सिंग हो चुकी है इस चैनल पर, लेकिन आज ये जो मॉडल है वो पूरा डाईकास्ट है और पूरा रियल मॉडल है और ये सर्टिफाइड मॉडल है। आप देख सकते हैं कि ये कंपनी इतने मॉडल्स और भी बनाती है। तो जल्दी से मैं इसे अनबॉक्स कर लेता हूँ और तो ये जो डाईकास्ट मॉडल है मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है और पूरा परफेक्ट डाईकास्ट मॉडल है। मतलब जो जो बारीकियां हैं इसके अंदर वो सारी आपको लैम्बोर्गिनी में मिल जाती हैं और इसकी जो अलॉय है बहुत ही बेहतरीन है और बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। जल्दी से मैं इसे खोल लेता हूँ और इसके पीछे 2 स्क्रू हैं। जो इसको स्क्रू लगे हुए थे यहाँ पर वो मैंने निकाल दिए और इस टेप को और निकाल देते हैं यहाँ से। ठीक है, तो हमारे पास है लैम्बोर्गिनी हुराकेन का एक डाईकास्ट मॉडल और बहुत ही बारीकियाँ हैं इसके अंदर, बहुत ही बेहतरीन लग रही है। हालांकि इसके अंदर कोई इलेक्ट्रिक वर्क नहीं है, यानी कि जो इसकी हेडलाइट्स हैं या फिर टेल लैम्प्स है या फिर किसी तरह की ये चलने फिरने वाली बिल्कुल भी नहीं है। सिर्फ नॉर्मली ये ऐसे चल सकती है और कोई भी इसके अंदर फंक्शन नहीं है। तो ये थोड़ा डिसअपॉइंट लगा मुझे। बाकी जो इसका मॉडल है हूबहू हुराकेन की तरह है। बाकी इसके डोर आपको खुल जाते हैं यहाँ से और इसकी जो मिरर हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसके जो टायर हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त दिए गए। अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पर आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं, जो कि सभी स्पोर्ट्स कार में होती है, जो महंगी स्पोर्ट्स कार होती हैं। इसका साइज़ देखिए और इस टायर का साइज़ देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा पतला है और यहाँ पर थोड़ा सा चौड़ा टायर है। ये इसलिए होता है स्पोर्ट्स कार में, जब स्पोर्ट्स कार कोई स्पीड पकड़ती है तो वहाँ पर स्टेबल रखते हैं इन टायर्स की वजह से। तो ये जो छोटी छोटी बारीकियाँ हैं वो इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर किसी के सिग्नेचर आपको देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पर 3 स्ट्राइप है, जो कि ग्रीन, वाइट और रेड कलर की है, जो कि इटालियन जो फ्लैग है उसका साइन है यहाँ पर। और काफ़ी एरोडायनेमिक है, यहाँ पर आपको एरोडायनेमिक्स दिख जाएंगे। बाकी ये हैंडल है, यहाँ से ये ओपन हो जाती है, दोनों गेट इसके ओपन हो जाते हैं। स्पॉइलर की बात करो तो स्पॉइलर भी काफ़ी अच्छा है इसका। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे इसके टेल लैम्प्स और यहाँ पर लैम्बोर्गिनी की बैजिंग भी है। तो आप इसकी शॉट्स एंजॉय कीजिए और फिर मुझे बताइए कि वीडियो कैसी लगी।
दोस्तों देखिए अपने वीडियो इसकी और कैसी लगी आप मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। हालांकि ये थोड़ा सा नॉन टॉपिक था हमारे चैनल के, लेकिन मुझे काफ़ी अच्छी लगती है ये ऐसी टॉयज़ कार जो कि डाइकास्ट मॉडल होती हैं। और इसके बाद एक जो हमारी 350 खड़ी हुई है वहाँ साइड में, अगर इसकी भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इसके भी काफ़ी अच्छे शॉट्स लिए हैं मैंने और होप करता हूँ उसे एडिट करने के बाद यहाँ पर पोस्ट कर पाऊँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को जिसका नाम है डब्बा खोल।